हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज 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 वैकेंसी है पुरवाना में 14 फरवरी को। अ, तो आप जाकर दे सकते हो। ऐसे मुझे मैसेज एक आया है, तो आप नेक्स्ट मंडे से फ्राइडे भी दे सकते हो, क्योंकि इतना जल्दी उनका रिक्वायरमेंट पूरा नहीं होगा। 50 वैकेंसी है। इसमें कितने को छाटेंगे, बहुत सारे को छाटेंगे, क्योंकि ये जिनको अच्छी नॉलेज थोड़ा होता है, वो 4-5 नॉलेज जिन ज़रूरत होती है, जैसे मैं फर्स्ट बात कर लूँ, क्या कम्युनिकेशन स्किल सही होनी चाहिए। दूसरी, टाइपिंग स्पीड 30 से 35 होनी चाहिए वर्ड पर मिनट। और मैं बात करूँ एनालिटिकल स्किल, ये एनालिटिकल स्किल लैंग्वेज वाला जो क्वेश्चन होते हैं रीजनिंग टाइप के, वो आपको चेक करने के लिए, माइंड चेक करने के लिए आपको देते हैं कि कैसा शार्प माइंड है, क्या है, नहीं है। और मैं बात करूं तो आप ग्रेजुएट हैं, पहला नंबर तो क्वालिफिकेशन आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए। दूसरा, नॉलेज होनी चाहिए थोड़ा कंप्यूटर का, MS वर्ड और MS एक्सेल का। MS एक्सेल में तो आपको वी लुकअप, H लुकअप की नॉलेज होनी चाहिए। MS एक्सेल से आपको क्वेश्चन वो कर सकते हैं। और मैं बात करूं कि इसका लोकेशन क्या है, तो A5 सेक्टर 6 नोएडा है, और उसका हेड क्वार्टर है सेक्टर 2 में। तो आप वहाँ भी यदि जो पहुँच जाते हो, तो कैब के थ्रू आपको यहाँ छोड़ जाएंगे, इंटरव्यू के गेट पे आपको छोड़ जाएंगे। और इसके बाद सैलरी का मैं बात करूं तो 2 लाख से 2.5 लाख पर एनम है। और यहाँ पे अच्छी है, अपॉर्चुनिटी है, और यहाँ पे सैलरी भी आपको बढ़ते रहता है, करीबन 40 के करीब हो ही जाएगा। और यहाँ पे टीम लीडर का वैकेंसी आते रहता है, आप वहाँ से क्वालिटी एनालिस्ट या टीम लीडर तो हो ही जाओगे। तो आप आकर दीजिए यहाँ पे इंटरव्यू। और आज देश देश ब्लैक डे है, बिकॉज पुलवामा हत्याकांड, सो उन सेनाओं के लिए सलाम, जय हिंद, धन्यवाद।